अस्सलामुअलैकुम। दुआन हकीम अब्दुर्रहमान में खुश आमदीद कहते हैं। आज हम आपको जो नुस्खा बताएंगे वो बहुत ज़्यादा लोगों को पता भी है, लेकिन उसका तरीका इस्तेमाल नहीं पता कि असल इसका तरीका इस्तेमाल क्या है और किस तरीके से ये ज़्यादा फ़ायदा देती है। जिस तरीके से लोग करते हैं उस तरीके से भी फ़ायदा देती है, लेकिन जो मैं आज आपको तरीका बताऊंगा वो तेज़ तरीन तरीका होगा जिसके साथ वो बहुत ज़्यादा तेज़ी के साथ आपके मर्ज़ के ऊपर काम करेगी। तो इंशाल्लाह ताला हमारी कोशिश यही होती है कि हम आपको वही चीज़ बताएं जो आपको तेज़ी से के साथ आराम दे। इसके लिए जो आजकल ज़्यादातर मसला बनता है गले की खराश और खांसी, और बहुत ज़्यादा मसला खुश्क खांसी हो या बलगमी खांसी हो या कोई भी किसी किस्म की भी अगर आपकी खांसी है या गले की खराश है या गले की वरम है, तो वो ये चीज़ जो मैं नुस्खा आपको बताऊंगा उसके साथ ये ठीक हो जाएगी, क्योंकि ये चीज़ बहुत ज़्यादा अहमियत रखती है। इसके लिए यही है कि जो जो आप चीज़ें लें वो आपको खालस मिलें। ये दोनों दो चीज़ें, ज़्यादा चीज़ें नहीं हैं। पहले नंबर पे है मलट्ठी और उसके बाद दूसरे नंबर पे है मिश्री। ये दोनों चीज़ें आपने लेनी है। मिश्री अगर आप नहीं इस्तेमाल करना चाहते आप इसकी जगह चीनी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपने मलट्ठी लेनी है 10 ग्राम तो 10 ग्राम इसके साथ चीनी ले लेनी है आपने, ठीक है। मलट्ठी 10 ग्राम और 10 ग्राम ही चीनी, इन दोनों चीज़ों को आपने अच्छे तरीके के साथ ब्रीक कर लेना है। ये देखिए मलट्ठी ले इस तरह की सेहतमंद हो, अच्छी हो, अल्लाह क्वालिटी की लें। ये ना हो कि जो आपको मलट्ठी की मिलती है वो अंदर से खाई हुई मिलती है, जो अंदर से कमज़ोर होती है वो ना लें। तो कोशिश यही करें कि साफ़ मिले, इस तरह की सेहतमंद मिले। तो जब आपको इस तरह की मिलेगी मलट्ठी तो वो आपकी मर्ज़ के ऊपर काम भी करेगी। तो ये दोनों चीज़ों को आप अच्छे तरीके से ग्राइंड कर लें। 10 ग्राम आपने लेनी है मलट्ठी, 10 ग्राम ही आपने लेनी है चीनी मिश्री, यानी कि इन दोनों चीज़ों को आप बारीक कर लें। जब खांसी शुरू हो जाए तो आप कोशिश ये करें कि आप थोड़ी सी इसकी मकदार ले लें, एक चुटकी, और उसे आप ज़बान पे रखें और हल्का हल्का उसे चूसना शुरू कर दें। इससे ज़्यादा ना लें, क्योंकि जैसे आप इसे थोड़ी सी एक चुटकी लेंगे और जब इसे आप चूसना शुरू करेंगे तो जैसे जैसे ये आपके गले के अंदर जाएगी आपकी गले की खराश और खांसी इन दोनों चीज़ों को ठीक करेगी। क्योंकि अक्सर लोग जो होते हैं वो सिर्फ एक चीज़ इस्तेमाल करते हैं इसके लिए, वो सिर्फ इस्तेमाल करते हैं मलट्ठी। ये खुश्क भी होती है और गले के लिए वैसे ये अच्छी चीज़ है, सबसे अच्छी चीज़ है, लेकिन अगर इसके अंदर हम चीनी और मीठा डाल देते हैं तो ये दोनों चीज़ें जो होती हैं वो ज़्यादा काम करती हैं। अगर आपको ये मलट्ठी इस्तेमाल करने के बाद 10 दिन के अंदर आराम आ रहा है तो जैसा तरीका हमने आपको बताया है, अगर आप उसे उस तरीके से इस्तेमाल करेंगे तो वो आपको 5 दिन में रिज़ल्ट मिल जाएगा। 5 दिन के अंदर आपको काम करना शुरू कर देगा। क्योंकि अगर मलट्ठी के अंदर आप चीनी या मिश्री मिक्स कर लेते हैं तो जब आप उसे चूसना शुरू करते हैं, ज़ुबान पे रखते हैं, तो वो तेज़ी के साथ काम करना ना शुरू कर देता है, और जो आपके गले की खराश और जो वरम होती है वो उसको बहुत जल्दी और बहुत तेज़ी के साथ काम करता है और ख़त्म करना शुरू कर देता है, और जो आपकी खांसी होती है उसे भी ख़त्म कर देता है। मज़ीद अच्छी वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।